أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وقال الله تبارك وتعالى وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون قابل صد احترام سامعین گرامی 25 دسمبر کی آمد آمد ہے 25 دسمبر کا دن عیسائیت کے لیے دنیا بھر میں عید کا دن ہوتا ہے اسے لوگ عیسائی لوگ کرسمس ڈے کے نام سے بھی موسوم کرتے ہیں اور عیسائی عقیدے اور نظریے کے مطابق 25 دسمبر کو سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش ہوئی اور عیسائیت کے دیگر عقائد اور نظریات کے مطابق جیسا کہ قرآن بھی اس بات کا شاہد ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام معاذ اللہ اللہ کے بیٹے ہیں گویا عیسائیوں کے ہاں 25 دسمبر کو اللہ کے ہاں بیٹے کی ولادت ہوئی ایک ہوتا ہے کسی کو بنانا اور ایک لفظ ہوتا ہے بیٹے کو جنم دینا پیدا کرنا تو عیسائیت جو ہے عیسیٰ علیہ السلام اور رب العالمین کے بارے میں یہ جنم کا الفاظ استعمال کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس دن عیسیٰ علیہ السلام کو جنم دیا کتنے ہی تعجب کی بات ہے کہ جب ہمیں پتہ چل چکا کہ ان لوگوں کے ایسے عقائد و نظریات ہیں پھر اس خاص دن کے موقع پر عوام بھی خاص بھی اور حکمران بھی عیسائیوں کو اس خاص دن پر مبارکبادیں دیتے ہیں شاید جانے جانے میں کسی وقت ہم نے بھی سوشل میڈیا پہ کچھ ایسی پوسٹیں اپلوڈ کر دی ہوں ہیپی کرسمس کے نام سے میری کرسمس کے نام سے اور دیگر جتنے بھی اس طرح کے الفاظ استعمال کیے جاتے ہیں ایک بندہ مسلم کی یہ غیرت گوارا نہیں کرتی کہ وہ آپ کے سامنے آپ کے رب کو گالی دے اور پھر ہم اپنے آپ کو مسلمان بھی کہلوائیں آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امتی بھی کہلائیں اور پھر ایسے لوگوں کو مبارکبادیں بھی دیں ان کو تحفے تحائف بھی دیں جو ہمارے رب کو ہمارے خالق و مالک کو گالیاں دیتے ہیں قرآن مجید میں رب تعالیٰ فرماتے ہیں قل ہو اللہ احد پیارے نبی فرما دیجئے کہ اللہ ایک ہے اللہ الصمد اللہ بے نیاز ہے وہ کسی کا محتاج نہیں ہے لم یلد ولم یولد نہ تو اللہ کی اپنی کوئی اولاد ہے نہ رب تعالیٰ نے اللہ خود کسی کی اولاد ہے اس سورہ مبارکہ میں اللہ تعالیٰ نے ایسے لوگوں کا اور ایسے عیسائیوں کا رد فرما دیا جو عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا مانتے ہیں اور رب تعالیٰ نے ان یہودیوں کا بھی رد کر دیا جو عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا مانتے ہیں مشرکین عرب کا اللہ نے رد کر دیا جو فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں سمجھتے تھے اور بعض فلاسفہ کا بھی اللہ تعالیٰ نے اس سورہ مبارکہ کے ذریعے سے رد کر دیا جن کا کہنا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے
दस किस्म की आशरा अकूल, दस अकलें निकली हैं, और फिर वो दस अकलें इस कायनात का जितना निज़ाम है उसको वो चला रही हैं और उसको मैनेज कर रही हैं। इस सूरह मुबारका में अल्लाह ताला ने मौजूदा दौर के हिंदुओं का भी रद्द कर दिया जिन्होंने करोड़ों की तादाद में मखलूक को ही खालिक का दर्जा दे रखा है। और फिर आज के दौर के उन मुसलमानों का भी अल्लाह ताला ने इस सूरह मुबारका में रद्द कर दिया जो कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आइम्मा अहले बैत रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन वो अल्लाह के ज़ाती नूर से पैदा किए गए हैं। इन तमाम किस्म के कुफ्रिया और शिरकिया अकायद और नजरियात का रब ताला ने एक ही आयत में, एक ही लाइन की सूरह मुबारका में सभी अदियान बातिला की अल्लाह ने तरदीद फरमा दी। ईसा अलैहि सलातो सलाम को अल्लाह का बेटा मानना या यहूदियों के अकायद और नजरियात के मुताबिक उज़ैर अलैहि सलातो सलाम को रब ताला का बेटा गर्दानना गोया के ये अल्लाह के अजाब को दावत देने के मुतरादिफ है। कुरान मजीद में रब ताला फरमाते हैं वकालु तख़दर रहमान वलद लकद जिक्तुम शैयन इद्द, ये कहते हैं कि रहमान की औलाद है। रब ताला फरमाते हैं कि तुम ये मामूली बात समझते हो लेकिन ये बहुत बड़ी बात है। तकादुस समावात यतफत्तरन मिन, करीब है कि इस एक जुमले की वजह से अल्लाह के गजब का शिकार होके आसमान फट जाए। वतनशक्कुल अर्द, जमीन का सीना शक कर दिया जाए, जमीन फट जाए। वतखिरुल जिबालु हद, और ये पहाड़ जो हैं ये भी रेजा रेजा हो जाए। अंदाउल रहमानी वलदा, ये लोग ये नजरिया रखते हैं कि रहमान की औलाद है। वमायम बगील रहमानी तखिल वलदा, हकीकत ये है कि अल्लाह के लायक ही नहीं है अल्लाह ताला किसी को अपनी औलाद बना ले। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाजिल होने वाले कुरान में और सूरह काफ जो हम हर जुमे पढ़ते हैं और उम्मीद है कि हम पढ़ चुके होंगे, उस सूरह मुबारका में भी रब ताला फरमाते हैं कबूरत कलिमतन तखरुज मिन अफवाहिहिम, ये जो इनके मुंह से बातें निकलती हैं ये बहुत बड़ी बात है। इन यकूलून इल्ला कदिबा, लेकिन हकीकत ये है कि ये सच नहीं बोलते बल्कि झूठ बकते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जनाब अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं, सूरह मरियम की आपने 88 से 92 नंबर आयात का तर्जमा मफहूम सुन चुके। इन आयात से पता चलता है कि इस तरह का नजरिया रखना, ऐसे अकायद रखना जिस तरह की ईसाइत के अकायद और नजरियात हैं, ये अल्लाह के अजाब को दावत देने के मुतरादिफ है। और ये इतनी कभी बात है कि जिससे जमीनों आसमान का निजाम दरहम बरहम हो जाए, जमीनों आसमान तबाह बर्बाद हो जाए, लेकिन रब ताला कितनी हलीम जात है, तहम्मुल वाली, बर्दाश्त करने वाली, बुर्दबारी वाली जात है। अल्लाह अपने कामिल इलम के जरिए से देख रहा है, सुन रहा है कि ये मेरे हाथों से पैदा किए गए इंसान मेरे बारे में ये दावा करता है कि फला फला अल्लाह का बेटा है, फला अल्लाह का शरीक है। और हदीस कुदसी आने वाली है जिसमें अल्लाह खुद कहते हैं कि आदम का बेटा मुझे गाली देता है जब कहता है कि मेरी फला फला औलाद है। अपनी आंखों से देखना, कानों से सुनना कि फला बंदा मुझे गाली देता है, इसके बावजूद कुछ ना कहना, दिन रात का निजाम तरतीब से चलाते रहना, रिजक दिए जाना और आफिया से रखना, इंसान को मुआफियां देते रहना, ये अल्लाह ताला के इंतहाई सब्र करने की और तहम्मुल मिजाजी की बहुत बड़ी दलील है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सही बुखारी
किताबुल अदब के अंदर 6099 नंबर रिवायत, आपने फरमाया कि लैस अहदुन असबरा अला अदन समिअहु मिन अल्लाह इन्नहुम लयदउन लहु वलदन व इन्नहु लयुआफीहिम व यरज़ुकुहुम। अल्लाह से बड़ी जात मुआफ करने वाली, बर्दाश्त करने वाली और सब्र से काम लेने वाली कोई जात नहीं है, जबकि रब तआला अपनी आंखों से देख रहा है, अपने कानों से सुन रहा है कि ये इंसान अल्लाह के बारे में किस तरह की गलीज बातें बकते हैं, इसके बावजूद रब तआला उनको रिजक भी दे रहा है, रब तआला इनको आफियत से भी रखे हुए हैं। तो क्या ख्याल है हमारा, जिन लोगों के इस तरह के अकायद हैं और मजमूम नजरियात हैं, जानने के बावजूद भी हमारे उनके साथ जो है वो कल्बी रुझान पैदा हो जाए, कल्बी दिली मेलान और ताल्लुकात पैदा हो जाए, इस्लाम इस बात की इजाजत नहीं देता। और ऐसा अकीदा रखना, जो लोग ये अकीदा नजरिया रखते हैं कि ईसा अलैहि सलाम अल्लाह के बेटे, सईदा मरियम आज अल्लाह अल्लाह की बीवी, इस तरह का अकीदा रखने वाले ईसाइयों के साथ अल्लाह ताला ने जिहाद करने का हुक्म दिया, फरमाया क़ातिलुल्लज़ीना ला यूमिनूना बिल्लाह, ये लोग अल्लाह पर ईमान नहीं रखते इनके साथ किताल करो, ना आखिरत के दिन पर ईमान रखते, ना अल्लाह की हराम करदा चीजों को हराम ख्याल करते, ना दीन हक को तसव्वुर करते हैं, ना उस पर ईमान लाते। यहूदी कहते हैं कि उज़ैर अल्लाह के बेटे, ईसाई कहते हैं कि जनाब ईसा अलैहि सलाम रब ताला के बेटे। फरमाया ज़ालिका कौलुहुम बि अफवाहिहिम, ये असल में इनके मुंह की बातें, कातलहुमुल्लाह, अल्लाह इनके टुकड़े करे, इनको हलाक करे, अन्ना युफकून, ये कैसे कैसे झूठ रब ताला पे बकते। ईसाई अगर दावा करे कि ईसा अलैहि सलाम अल्लाह के बेटे, अल्लाह उनके टोटे कर दे। यहूदी अगर दावा करे कि उज़ैर अलैहि सलाम अल्लाह के बेटे, कुरान के अल्फाज में रब उनको बर्बाद कर दे। अगर आज का मुसलमान अपने आप को जन्नती भी ख्याल करता है और हुब्बे अहले बैत का दावेदार भी है, और ये कहता है कि मीठा मीठा मदीने के बड़े अला भी गाता है, इसके बावजूद अगर वो कहता है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुहम्मद करीम रब ताला के नूर से एक नूर है, तो इसकी बात में और ईसाइयों और यहूदियों के अकीदे और नजरिए में क्या फर्क रहता है। अगर वो इस तरह का नजरिया रखे तो रब ताला उनको बर्बाद करने की बात करे। अगर आज का मुसलमान नबी अलैहिस्सलाम को नूर मिन नूर इल्ला समझता है, आप समझ सकते हैं कि उसके बारे में कुरान का कैसा फैसला हो सकता है। हमें ऐसे अकायद से तौबा तायब होना चाहिए। अल्लाह ताला का बेटा मानना, उज़ैर अलैहि सलाम को, ईसा अलैहि सलाम को, या अल्लाह के नबी को नूर मिन नूर इल्ला कहना, अल्लाह के नूर का नूर समझना, ये गोया के रब ताला को गाली देने के मुतरादिफ है। हदीसे कुदसी है, जनाब अबू हुरैरा बयान करते हैं, सही बुखारी के अंदर किताब तफसीर में 4690 नंबर रिवायत है, आपने फरमाया, रब ताला खुद फरमाते हैं, कज़्ज़बन इब्नु आदम, आदम का बेटा मेरी तकलीब करता है, मुझे जुटलाता है, वलम यकुल्लहु ज़ालिक, हालांकि इसके लिए लायक नहीं है कि ये अपने खालिक की तकलीब करे, वशतमनी, ये आदम का बेटा मुझे गालियां देता है, वलम यकुल्लहु ज़ालिक, हालांकि इसके लिए जाय नहीं है, इसके लायक नहीं है कि अपने खालिक को गालियां दे। रब ताला ने खुद फरमा दिया, फअम्मा तकदीबुहु इय्या, इसका मुझे जुटलाना, गोया के जब ये बात कहता है, लन युईदनी कमा बदअनी, जैसे अल्लाह ताला ने मुझे अभी पैदा कर लिया, मरने के बाद रब ताला दोबारा मुझे जिंदा खड़ा करके अपने सामने पेश नहीं कर सकेंगे, वलैस अव्वलुल खल्क़ भी अहवना अलैया, हालांकि पहली दफा पैदा करना इंसान के लिए मुश्किल होता है, जब खालिक और मालिक ने पहली दफा इंसान को बगैर किसी मुशक्कत के पैदा कर दिया, अब तो इसका ढांचा मौजूद है, दूसरी दफा इसको पैदा करने में रब ताला को कोई दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा। और फरमाया, वम्मा शतमुहु, इंसान का मुझे गाली देना यह है जब यह कहता कि इत्तखद अल्लाह वलदन, फला फला अल्लाह की औलाद है, वअना लहदुस समद, हालांकि हकीकत यह है कि मैं वाहिद जात हूं, बेनियाज हूं,
मैं खुद किसी की औलाद नहीं, ना आगे मेरी कोई औलाद है। चाहे कोई शख्स फरिश्तों को अल्लाह की बेटियां कहे, चाहे कोई शख्स मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नूर मिन नूरिल्लाह कहे, चाहे कोई ईसाई उठे और कहे कि ईसा अलैहि सलाम अल्लाह के बेटे, चाहे कोई यहूदी सर उठाए और कहे कि उज़ैर अलैहि सलाम अल्लाह के बेटे, रब ताला कहते हैं कि ये सारे के सारे बर्बाद हो जाए, हलाक हो जाए। हकीकत यह है कि मैं वाहिद जात हूं, मैं बेनियाज हूं, मैं किसी की औलाद नहीं, ना मेरी कोई औलाद है। इसमें बहुत बड़ा चैलेंज मेरे और आपके ईमान के लिए भी है। कुरान में अल्लाह कहते हैं मेरी कोई औलाद नहीं, मेरे नूर का कोई हिस्सा नहीं है, मेरी मस्जिदों मिंबरों मेहराब में खड़ा होकर मेरी मस्जिद का इमाम और खतीब मुझे यह कहे कि नबी अलैहिस्सलाम अल्लाह का नूर है, फला फला जो अहले बैत अतहार है वो अल्लाह के नूर का जाती हिस्सा है। आपको समझ लेना चाहिए कि कुरान सच्चा है या मेरी मस्जिद का खड़े होने वाला इमाम या खतीब ये बात सच्ची करता है। हमें ऐसे लोगों की भी सलाह करनी चाहिए और अपने इमाम की भी सलाह करनी चाहिए। ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में इस तरह का नजरिया रखना ये गुलूब है, एतदाल से हटा हुआ मामला है। और कुरान मजीद में रब ताला ने अकीदा तसलीस की मुकम्मल नफी की है। ईसाइयों का अकीदा है कि तीन इलाह हैं या तीनों ही खुदा हैं। सूरह निसा में रब ताला फरमाते हैं या अहले किताब ला तगलू फी दीनकुम, अहले किताब दीन में गुलू ना करो, वला तकूलू अलल्लाह इल्ला अल्हक, अल्लाह पे जो भी बात करो हक पर मबनी बात करो। इन्नमल मसीह ईसा इब्न मरियम रसूलुल्लाह, जनाब ईसा अलैहिस्सलाम इब्न मरियम है, अल्लाह के रसूल है, अल्लाह का कलीमा है और अल्लाह की जानिब से फूकी गई रूह है। फरमाया ला तकूलू सलासा, ये ना कहो कि रब तीन है, ईसा अलैहिस्सलाम भी रब है, उनकी वालिदा सईदा मरियम भी रब है, और खालिक और मालिक अल्लाह ताला को रब तो मानना ही है। फरमाया कि इन्नमल्लाहु इलाहु वाहिद, हकीकत यह है कि सब तुम सब का रब एक अल्लाह है। सुबहानहु व यकून लहु वलद, अल्लाह पाक है इन अकाय से कोई शख्स ये कहे कि अल्लाह की कोई औलाद है, लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्द, आसमान में जो कुछ है जमीन में जो कुछ है, रब ताला सबका खालिक है, मालिक है, राजिक है। लेकिन किसी को उसका औलाद कह देना यह बहुत बड़ा शिरक है। रब ताला हमें महफूज फरमा ले। कुरान मजीद में रब ताला फरमाते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे हैं, अल्लाह के बेटे नहीं हैं बल्कि अल्लाह के बंदे। सूरह माईदा की 75 नंबर आयत में फरमा दिया मल मसीह इब्न मरियम इल्ला रसूल, ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे नहीं है बल्कि अल्लाह के रसूल है। कद खलक मिन कबलिही रुसुल, आपसे पहले भी बहुत सारे अंबिया गुजर चुके, व उम्मुहु सिद्दीका, और जनाब ईसा अलैहिस्सलाम की वालिदा मोहतरमा सच्ची औरत है, पाक दामना औरत है। ईसाइयों के गरोह का यह नजरिया है कि ईसा अलैहिस्सलाम जनाब सईदा मरियम का एक चरवाहे के साथ नाजायज ताल्लुक कायम हुआ, और उस हराम जदगी की पैदाश में जनाब ईसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए। इस वजह से वो कुरान की आयात का इनकार करते हैं और वो कहते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम का बाप मौजूद है, जबकि रब ताला ने इससे मना फरमा दिया। फरमाया कि वो इंसान थे, अल्लाह के बेटे नहीं थे। काना या कुलान इत्ताम, वो दोनों खाना खाते थे, दोनों खाना खाते थे। मैं और आप ये समझ सकते हैं कि हमें खाना हासिल करने के लिए किन किन मोहताजियों का सामना करना पड़ता है। सबसे पहले कैसे गंदम उगाई जाती है, उसको पैदा किया जाता है, आटा तैयार किया जाता है, फिर हमें खाना खाने को मिलता है। खाना ना मिले हमें भूख महसूस होती है, भूख महसूस करते हैं, प्यास महसूस करते हैं। तो फरमाया कि ये बहुत बड़ी मोहताजी है। अल्लाह इन तमाम तर ऐबों से और मोहताजियों से पाक जात है। ईसा अलैहिस्सलाम और उनकी वालिदा को वो तमाम हाजात लाहक थी जो एक आम इंसान को जरूरियात पेश होती हैं। जैसे एक इंसान खाता पीता है, ना खाए पिए भूख और प्यास महसूस करता है, ऐसे ही ईसा अलैहिस्सलाम भी खाते पीते थे और उनकी वालिदा भी खाती पीती थी। अगर वो इलाह होते
अल्लाह के बेटे होते और सईदा मरियम अगर अल्लाह की बीवी होती और अल्लाह के नूर से होती तो फिर उनको भूख ना लगती, वो खाते पीते ना। बल्कि दूसरी जगह पे रब ताला ने एक और भी दलील दे के फरमा दिया, इन्न मसल ईसा इंद अल्लाह का मसल आदम, ईसा अलैहि सलाम की मिसाल अल्लाह के यहां सैयदना आदम अलैहि सलातो सलाम जैसी है। खलकहु मिन तुराब, आदम अलैहि सलाम को अल्लाह ने बगैर बाप के बगैर माँ के मट्टी से पैदा कर दिया, ऐसे ही रब ताला ने जनाब ईसा अलैहि सलातो सलाम को बगैर बाप के पैदा करके दिखा दिया। इनकी तो फिर भी वालिदा मौजूद है और जनाब आदम अलैहि सलातो सलाम को अल्लाह ने बगैर माँ के बगैर बाप के मट्टी से पैदा करके दिखा दिया। रब ताला के लिए कोई बईद नहीं है, कोई मुश्किल नहीं है। गैर मुस्लिमों के साथ ताल्लुकात कैसे होने चाहिए, इनके बारे में इस्लामी अहकामात भी हमें याद रखने चाहिए। कुफार से मोहब्बत करना और याराने लगाना, दिली तौर पर उनके साथ बहुत ज्यादा गहरा ताल्लुक कायम कर लेना, अपने राज की बातें उनसे शेयर करना, ये तमाम तर बातें कुरान मजीद की रोशनी में हराम है। कुफार को प्रोटोकॉल देना और इस्लामी हुकूमत के अंदर बड़े बड़े ओहदों पे उनको फायज करना, ईसाइत को इन तमाम तर बातों से कुरान ने मना कर दिया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ला तबदअुल यहूद वन नसारा बिस्सलाम, यहूदियों और ईसाइयों को सलाम बुलाने में पहल ना करो। जब रास्ते में आते जाते तुम्हारा किसी ईसाई से सामना हो जाए, यहूदी से सामना हो जाए, उनको रास्ता ना दो बल्कि उनके लिए रास्ता तंग कर दो कि वो नीचे से होके गुजरे, और एक मुसलमान की शान है कि वो खुले रास्ते पे बड़ी आसानी से गुजर जाए। जनाब अबू मूसा शरी रज़ी अल्लाह तआला ने उन्होंने एक ईसाई कातब रख लिया और जनाब उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला को जब पता चला कि जनाब अबू मूसा शरी रज़ी अल्लाह तआला ने एक ईसाई कातब को अपनी निगरानी में रख लिया, जनाब उमर रज़ी अल्लाह तआला ने उनको डांटा और फरमाया कि आपको कुरान के अल्फाज याद नहीं, ला तत्तखिज़ू बितानतन मिन दूनिकुम, कि अपने अहले इस्लाम में से कुफार को दिली राजदान न बनाओ। जनाब अबू मूसा शरी रज़ी अल्लाह तआला कहने लगे कि अमीर मोमिनीन, इस बंदे ने अपना काम करना है और उजरत लेनी है, इसके अंदर राजदारी वाली बात नहीं है। फरमाया कि कुरान की आज सामने आने के बाद फिर भी तुम किलो काल से और तवीलों से काम लेते हो। जनाब उमर रज़ी अल्लाह तआला ने अपने मातहत जो गवर्नर थे अबू मूसा शरी रज़ी अल्लाह तआला उनको डांट पिला दी और उससे मना कर दिया। इससे हमें भी पता चलता है कि इस्लामी हुकूमत के अंदर किसी भी काफिर को, किसी भी ईसाई को किसी भी बड़े ओहदे पे फायज नहीं करना चाहिए। लेकिन सितम की बात यह है कि आज हम कहते तो इस्लामी मुल्क है अपने आप को, और हुकूमत की सरपरस्ती में इन लोगों के लिए बाकायदा से कोटा रखा जाता है, और इस वक्त हमारे बड़े बड़े ओहदों पर ऐसे गैर मुस्लिम लोग मौजूद हैं, और यही वजह है कि फिर आए दिन रब ताला की नाराजगी की सूरत में मुख्तलिफ अजाबात का सामना करना पड़ता है। रब ताला से दुआ है कि खालिक व मालिक हमें कुरान और सुन्नत की तालीमात पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए। इन्नल हम्दुलिल्लाह नहमदुहू व नस्तईनुहू व नस्तगफिरुहू ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله। कुफार के साथ ताल्लुकात में एक पहलू ये भी याद रखना चाहिए कि कुफार के जो भी मजहबी त्यौहार हों, बाज़ दफ़ा इलाकाई त्यौहार होते हैं मुआशरे में रहते हुए, जैसे हमारे पहाड़ी इलाकों में लोग रहते हैं उनके यहाँ अपने इलाके के अतबार से कई सारे त्यौहार पाए जाते हैं। अगर किसी इलाके में कोई ईसाई रहते हैं और उनका कोई इलाकाई त्यौहार है, उसके अंदर आप उनकी खुशी में शरीक भी हो सकते हैं, उनको विश भी कर सकते हैं। लेकिन जो त्यौहार मजहबी त्यौहार हो,
चाहे वो ईसाइयों के बारे में है, चाहे यहूदियों से ताल्लुक रखता है, उनके मजहबी त्योहार में शिरकत करना इस्लामी नुक्ता नजर से हराम है। उनको मुबारकबाद देना यह भी हराम है। इमाम इब्ने कय्यम रहिमहुल्लाह फरमाते हैं कि कुफार की ईद पर उन्हें मुबारकबाद देना यह ऐसे ही है जैसे किसी शख्स को सलीब के आगे, जो ईसाइयों का निशान है सलीब, सलीब के आगे सजदा करने पर मुबारकबाद पेश करने जैसा कबीरा गुनाह है। और कहते हैं कि इमाम मालिक वगैरह का यह नजरिया है, एक तरबूज, जिस तरबूज को जमीन से अल्लाह ने पैदा किया, इंसान सिर्फ उसको लेता है और कुफार के मजहबी त्योहार में जाके उनको पेश कर देता है या उनको काट देता है, उसको ज़बह कर देता है। इमाम मालिक रहमहुल्लाह का ये फतवा है कि ये किसी मुसलमान को ज़बह करने से कभी ज्यादा गुनाह है। कि केक लेना तो इंसान खुद बनाता है और दीगर चीजें हम खुद बना के लेकर जाते हैं, लेकिन फरमाया कि वो चीज जिसको अल्लाह ने पैदा किया है, मिट्टी से पैदा किया तरबूज को, या एक अंडा ले जाना और कुफार को उनके मजहबी त्योहारों पे पेश करना या उसको काटना, कहते हैं कि जैसे एक मुसलमान को जिबा करने का गुनाह है, ये उससे कहीं बदतरीन गुनाह है। रब ताला से दुआ है कि खालिक व मालिक हमें इस तरह की तमाम कबीरा गुनाहों से महफूज फरमाए। सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून, वसलामुन अलल मुरसलीन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।